Hey guys, welcome back to our channel once again. जैसे कि आप मुझे देख रहे हो, I'm not looking so well. पता नहीं ये महीना बहुत ख़राब चल रहा है. From the beginning of the month, have not been well. One moment अच्छी हूँ, फिर next moment I'll be sick with something else. तो actually मुझे cold and cough हो गया है from yesterday. Today is Wednesday. तो एक्चुअली मुझे मेरे हस्बैंड के थ्रू ये कोल्ड एंड कॉफ मिल गया है. एक्सक्यूज मी. तो ही गॉट इट ऑन सैटरडे नाइट. हाँ, सैटरडे नाइट से वो बीमार थे एंड सर्दी ज़ुकाम हो गया था उनको. तो मुझे भी वो हो गया. पता नहीं कहीं हमको ये कोविड का ये तो नहीं हो गया, क्या पता, कुछ भी नहीं मालूम. सो वही है, मुझे ड्राई कफ हो गया है. माई नोज़ इज़ लाइक कम्प्लीटली ड्राई. लेकिन ज़्यादा समय के लिए वी कैन नॉट बी साइलेंट. ब्लॉग्स तो बनाना पड़ता है, आप लोगों के साथ जुड़ना पड़ता है, कनेक्टेड रहना पड़ता है. तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना ऐसे ही रैंडम ब्लॉग्स बना देते हैं, लाइक लाइव अपडेट्स देने के लिए. मेरे थ्रोट में, मेरे ईयर्स में ना इचिंग हो रहा है. सो हाँ, तो वही चल रहा है. And yeah, just show you how we're going to spend the day. And my husband is also working from home. तो हाँ, वो काम कर रहे हैं. एक्चुअली इनकी वजह से हमको भी सर्दी ज़ुकाम हो गया है. तो फिर क्या कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते. वहाँ पे स्टीमर है. मैंने सुबह ऑलरेडी एक बार किया था, फिर से करना है. आप दर्शकों से क्या बोलना चाहते हैं? दर्शकों से हम ये बोलना चाहते हैं कि हम ये फैन का आवाज़ आ जाएगा. देखो देखो, फ़ोन आ गया. देखो, हम मजदूर हैं. मजदूर कहीं पे हो, काम करना पड़ता है, घर पे हो या बाहर हो. इनकी तरह आराम से बैठ के ऐसे वीडियो नहीं बनाते हम लोग. ये हम भी काम कर रही है, हमारा काम है. थोड़ी देर में हम खाना खाएंगे. टेस्ट भी नहीं लग रहा है. नॉट गेटिंग टेस्ट. माई टेस्ट बड्स आर नॉट वर्किंग प्रॉपरली. तो सिंपल सा खाना खाना है. मैं खाना भी नहीं बना रही हूँ. जो भी कल मैंने बनाया था वही खाएंगे. अन्ना, सांबर, बॉइल्ड एग्स और क्या अष्टे ना खाएंगे. तो मैं इसको फिक्स करने वाली हूँ. देखो, सो डिफिकल्ट. ऑन हो गया क्या? हाँ, देखो काम चल रहा है यहाँ पे. तो ये है, थोड़ी देर ये वेट करना. और यहाँ पे है विक्स. तो विक्स को इसे ऐसे करके ना दो, काम करो. तो आपको भी करना है बाबा. This is good for your skin also. Steaming is very good for your skin. तो गाइज, हम करते हैं स्टीमिंग. आप बने रहिए वीडियो पर. See you. So मेरा हो गया है गाइज. Now he has to do it. Why are you smiling? ये फेशियल ट्रीटमेंट में भी यूज़ करते हैं. देखो, पोर्स निकालने के लिए. कैसा लग रहा है? अच्छा है ना? करो ऐसे, इनहेल. गुड, करते रहो. तो यहाँ पे मैंने सिर्फ अंडा बॉईल किया हुआ है. देन राइस इज देयर.
This is sappo saru, green sambar with amaranthus leaf. क्या सॉरी नॉनवेज नहीं है क्या? कुछ नहीं है. Oh my God. La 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 la. ये गरम कर देते हैं. काफी हो गया ना. सबको सारो इसको 2 मिनट लगते हैं. अंडा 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 अंडा. देखिए तो इतना सा है, सिंपल सा खाना, कुछ भी नहीं है. This is the dry fish. कैसे करना है? लंबा करना है क्या? हाफ हाफ काटो, हाफ. ऐसे? और उसके बाद 2 से काटो. So this is ऐसे? हाफ काटो बेबी. ऐसे? थैंक यू. मुझे बुखार है. I can feel my temperature. थोड़ा सा एक. कल हैम को कैसे काटते देख रहा था. ये नींबू मेरे गाँव से है. My cousin brother sent me. किसमें? करी नहीं है. मुझे ऐसे ही पसंद है वो सांबर. So anyway, ये च्यवनप्राश है. इसको इतना टेस्टी लिया उसको. किसको? देखो क्यों? आप पी लो, मेरे को नहीं पसंद. ओके 1 चम्मच. अपना इम्यूनिटी बढ़ा दो. An apple a day keeps doctor awake. No, this doctor awake. I just had 1 चम्मच. तो राष्ट्रपति को बोल के आपको प्रशस्ति दिला. चुप करो. I think I should take medicine. I didn't want it to, but it's getting. देखो करो. क्या? करो ना अच्छे से. करो ना. है कि नहीं? हाँ, अगर किसी को पानी गर्म करना है तो ला के रख दो, गर्म हो जाएगा. ये दोनों खाओ क्या? हाँ? दोनों खाओ क्या? कुछ भी खाओ, मैं डोंट ईट माय हेड. ये बात है. बॉक्स के अंदर है, देखो. Usually doesn't eat fruits and all. हाँ. मैंने देखा है बहुत सारे ट्रक ड्राइवर लोग मेहनत करके लेकर आते हैं कश्मीर से, और कुछ लोग मेहनत करके उसको पैसे देके खरीद के लेकर आते हैं, तो खाना पड़ता है कभी कभी. तो ओके गाइस, अभी
रेस्ट करेंगे, थोड़ा सोने की कोशिश करेंगे। तो गाइस मैं यहाँ पे रूम में आई हूँ क्योंकि उनको फैन चाहिए और मुझे नहीं चाहिए। Let's see, I'll just watch some videos or if I can sleep, I'll try to sleep. See you. Hey guys, अभी बज चुका है 6:20, शाम हो गया है और हमारे घर में फिर से पावर नहीं है। So बस ऐसे ही बैठी हूँ waiting for the power to come. I slept for some time. और मुझे नहाना भी था। I'm feeling so unfresh. So anyway, I'll see you guys. So probably I shouldn't have, but I just took head bath because I didn't wash my hair. It's been 3 days. I didn't wash my hair. I just wanted to feel fresh. देखो, तो चलो खाना बनाना है, आ जाओ। ए उठो। वहाँ पे देखते हैं क्या बनाने के लिए है। वो दाल तो है, राइस बनाओ, ऑमलेट बनाता हूँ मैं, उतना ही दाल है ना वैसे भी। I want to eat something with tomatoes. टोमेटोस और अंडा फ्राई करते हैं क्या, है ना पापा? टोमेटो और अंडा फ्राई करेंगे। दिस इज माई राइस का बर्तन और राइस में यहाँ पे रखती हूँ। He's talking over the phone. काम का। ओह, I have to buy rice. कम हो गया देखो। टू एंड हाफ, ये 2.5 भी हम दोनों एक बार में ख़त्म नहीं करते। He eats less rice than me. तो यूजुअली मैं 3 बार वॉश करती हूँ। गिरा दिया भाई, गिरा दिया। I usually strain the rice, इसलिए इतना ज़्यादा पानी डाला मैंने। Easiest tomato and अंडा फ्राई। गिर गया देखो। ओह, ये ऑयल तो खत्म होने वाला है। थोड़ा स्पाइसी कर देते हैं। और कुछ नहीं। अरे यार, बीच में डालते हैं नमक। कितना अंडा डाले? 4 डाल दो।
4 3 काफी नहीं है। 3 इतना मसाला के लिए शायद नहीं होगा। ओके, डाल दिया 4 को किया। तैयार हो गया हमारा खाना। ये मैंने ग्रीन चिली और ड्राई फिश चटनी विथ गार्लिक बनाया है, बिकॉज गार्लिक इज़ गुड फॉर कोल्ड। और ये रहा कम्बो एंड ये दाल, ये जो हमने फ्राई किया था, अंडा एंड टमाटो, एंड दिस वन इज़ राइस। और ऑल राइस में गरम कर रही हूँ। यहाँ पे नींबू है। सो यही खाने वाले हैं हम। तो यस, शुरू करते हैं डिनर। आई फील लाइक मुझे सुनाई नहीं दे रहा है, मेरे कान। हाँ, या ग्रैब योर प्लेट एंड कम। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस तरफ ना मेरे कान मुझे सुनाई नहीं दे रहा है, ब्लॉक हो गया जैसा लग रहा है। We don't have a table where we can sit and eat together. Take that नींबू, उसको डाल के साथ मिक्स करो। सबसे लेना चाहिए था। cucumber, my ears looks like it's itching inside. City life is so boring, है ना बाबा? It's nice when we have neighbors around. Close by, जैसे गांव में होता है. So guys, आज के ब्लॉग के लिए बस इतना ही. We'll end the vlog here. That is how we spend our day being sick together. Hopefully we'll be able to make vlogs soon again, and then we'll see you guys. And then we'll see you guys on the next one. So yeah, that's it for today. Stay tuned for new videos. Until then, please take care of yourself. And this cold cough fever is going on in different places as far as I'm concerned. So please take care of yourself, and please do remember us in your prayers. We'll see you guys. Take care. Bye. Bye. Thank you for watching.